नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। और हम आज बताएंगे अगर वॉशिंग मशीन का ड्रायर आवाज़ कर रहा है तो किस प्रकार से रिपेयर करेंगे। दोस्तों, अन्य वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। और हम इस वीडियो में बताते हैं किस प्रकार से रिपेयर करते हैं। हेलो दोस्तों, ये हमने वॉशिंग मशीन की मोटर खोल रखी है। और वॉशिंग मशीन की जो मोटर की ये लेग हैं, इन्हें सॉकर भी बोलते हैं। ये लेग बिल्कुल गल गए हैं इसके। जब गल गए लेग ख़राब हो जाते हैं, स्प्रिंग लूज हो जाते हैं इसमें, तो इसी तरीके से ये जंपिंग करती है और ड्रम आवाज़ करता है, सही से चल नहीं पाती है और सुखा भी नहीं पाती है। हम इसके नए जो लेग हैं, सैमसंग की वॉशिंग मशीन है और इसके नए लेग हम डाल के इसको आप लोगों को चालू करके दिखाएंगे। इसकी मोटर हमने खोल रखी है अलग। ये ड्रायर वाली मशीन है, ड्रायर की मोटर है इसकी। जे इस तरीके से प्रत्येक लेग को एक एक करके खोल लेंगे और फिर इसे पेचकस की सहायता से इसे दूसरी नई लेगों को कसेंगे। ड्रायर का जो ड्रम है वो इस तरीके से जे साफ्ट इसकी नीचे को रहती है सील से। मैं इसका नीचे का लोकेशन दिखाता हूँ। और ये रॉड के द्वारा ये बोल्ट से मोटर कसी होती है। अभी तो हमने निकाल रखी है, हम लगाते टाइम आपको आगे दिखाते हैं। ये लेग लग के तैयार हो गए हैं तीनों और ये मोटर कसने के लिए तैयार है। ये सॉकरों के नीचे एक खांचे टाइप के दे रखे होते हैं। ये खांचों के द्वारा ही ये मोटर को जो बॉडी है नीचे की, उसमें हम फिट करते हैं। ये मोटर दोस्तों हमारी तैयार हो गई है, लगा दी है हमने। और ये सॉकर जो है पुश करके नीचे की बॉडी में लगा दिए हैं। और जो इसका इस साफ्ट का एरिया है, इस साफ्ट को हम इसको आगे बढ़ा के पहले बॉडी को बढ़िया करके कस देंगे। बॉडी को कसने के बाद इसके जो रोलर में साफ्ट को कसेंगे बढ़िया करके। अभी इसे तैयार करते हैं हम। ये चारों तरफ से स्क्रूओं को हम टाइट कर देंगे। कसने के बाद बढ़िया करके कस के पूरी बॉडी को के चारों तरफ से नट कसने के बाद फिर सॉकेट फिट करेंगे। इस मोटर की सॉकेट को लगाएंगे। ये मोटर के सारे बोल्ट टाइट करके और सॉकेट को लगा दिया है और यह हमारी मोटर तैयार हो चुकी है। अब हम इसे चलाकर देखेंगे। और ये हमारा ड्रम है, ये ड्रम को हमने अच्छी तरीके से टाइट कर लिया है। अब हम इसको स्टार्ट करके देखते हैं अपनी मशीन को कि ये आवाज़ कर रही है या नहीं कर रही है। ये हमारी मोटर तैयार हो गई है, वॉशिंग मशीन, और चल रही है। ये ड्रायर चालू हो गया है हमारा, ये देख सकते हैं।